वेलकम टू गेन नॉलेज चैनल। जैसे आप देख सकते हैं मेरे हाथ में लेनोवो K8 Plus का फ़ोन का बॉक्स। आज हम इसे अनबॉक्स करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इस लेनोवो K8 Plus के बॉक्स में एक हैंडसेट आएगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं इस बॉक्स में क्या क्या है। एक हैंडसेट और यूज़र गाइड मैनुअल विद पिन इजेक्टर, वन अडेप्टर और USB केबल। वैसे इस फ़ोन में ना ही तो स्क्रीन गार्ड दे रहा है, ना ही टेम्पर ग्लास और ना ही बैक कवर और ना ही हेडफोन। तो चलिए हम अब इस फ़ोन को ऑन कर लेते हैं। जब तक ये पूरी फॉर्मेलिटी होगी, जब सेटिंग में फॉर्मेलिटी होगी, जब तक हम इसमें देख लेते हैं इसमें फ़ीचर्स क्या क्या है। जैसे आप देख सकते हैं इसमें दो कलर की वेरिएंट्स है, वन इज़ गोल्ड एंड अनदर इज़ ब्लैक। इसमें पीछे आ जाता है 13+5 विथ 2 डुअल कैमरा एंड 2.5 गीगाहर्ट्ज़ ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और 5.2 का फुल HD डिस्प्ले और फिंगरप्रिंट के साथ आता है। और सामने की कैमरा की जब हम बात करें तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि 8 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा विथ सेल्फी फ्लैश। इसमें फ्रंट कैमरा में फ्लैश के साथ आ रहा है और इसमें दो वेरिएंट है, वन इज़ 3GB रैम एंड 4GB रैम। और इसमें डॉल्बी एटम साउंड भी है। तो मैंने सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी कर दी है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और सबसे पहले हमें स्क्रीन को निकाल लेते हैं। तो जैसे कि देख सकते हैं आप हैंडसेट कुछ इस तरह सा दिखेगा। तो मैं पिन लगाइए, तो इस तरह का होम पेज है इसका। तो देखने में हैंडसेट तो प्रेटी गुड है ये, विथ डबल ड्यूल कैमरा है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, डॉल्बी एटम है। लुक तो प्रेटी गुड है। इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर भी आता है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि विद इन फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड में फ़ोन ओपन हो जा रहा है। फिर से मैं लॉक करके फिर से आपको बताता हूँ। तो स्पीड भी ठीक अच्छा है। तो कैमरा की जब हम बात करें तो आप कैमरा देख सकते हैं, यहाँ पे कैमरा यहाँ पर है। तो सबसे पहले हम इस फ़ोन का क्लैरिटी देखेंगे। तो जैसे आप देख सकते हैं कि कैमरा की क्लैरिटी अच्छी है, 13+5 कैमरा है। और फ्रंट कैमरा की बात करें तो जैसे आप देख सकते हैं फ्रंट कैमरा भी ओके है फ्लैश के साथ। जैसे आप देख सकते हैं इसमें फ्रंट कैमरा के भी 4 पिक्चर्स बहुत अच्छे हैं, 8 मेगापिक्सल के कैमरा के साथ आती है। तो ये फ़ोन बहुत अच्छा है, प्रेटी गुड है। ये 10,000 के अंदर बहुत ही बढ़िया फ़ोन है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक